मेरे साथ भी सेम इशू था कि मुझे कंसंट्रेट नहीं कर पा रही थी मैं, बट आई डोंट नो फॉर सम टाइम वो डीप स्लीप में जो मैं गई हूँ उसके बाद मेरा ही सेम था कि उठने का बिल्कुल मन नहीं था, बट वो बहुत रिलैक्सिंग था। ये मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस है किसी भी मेडिटेशन या किसी भी थेरेपी के लिए, बट इट वॉज वेरी गुड। मतलब मैं बहुत रिलैक्स फील कर रही हूँ। एंड वो जो मेरे ना स्ट्रेस मैं बोल रही हूँ, वो बीच में मेरे को ऐसा लग रहा था मेरे को बहुत हैवी हो रहा है यहाँ पर। आई फेल्ट सो हैवी, बट फिर मैंने अपने आप को काम किया, वो साउंड से काम हुई मैं, एंड इट वॉज वेरी मतलब